सर्दियों के मौसम में एक आर्मी महिला ट्रेन से सफर कर रहा था। उसके साथ एक भेड़ का बच्चा था। भेड़ का बच्चा अचानक ट्रेन से बर्फीली जमीन पर गिर जाता है। फिर बर्फानी तूफान में भेड़ का बच्चा रास्ता भटक गया। तेज हवा के बाइस वो चल भी नहीं पा रहा था। एक उकाब ऊपर से गुजरा मगर रुक न सका। भेड़ का बच्चा रोते रोते गार के करीब पहुंचा। अंदर एक रीछ सो रहा था। शोर सुनकर रीछ जाग गया। उसने भेड़ के बच्चे को देखा और गुस्से के बजाय नरमी दिखाई। रीछ ने उसे गार में जगा दी, बर्फ से बचाया और सूखी घास दी। भेड़ का बच्चा मुस्कुराते हुए घास खाने लगा और बोला, फिर भी आपने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।